एक दिन उसने एक मासूम हिरण को घायल किया। हिरण आधा मरा हुआ कांप रहा था। भैरव बचपन से ही गरीब था। उसके पिता शिकार करते थे और वही देखकर भैरव बड़ा हुआ। धीरे धीरे उसने भी मान लिया, जंगल ही मेरी रोजी है, जानवर ही मेरे पैसे का रास्ता है। यही सोच ने उसे पत्थर दिल बना दिया। वो न जानवरों का दर्द समझता था, न जंगल का नियम। एक दिन उसने एक मासूम हिरण को घायल किया। हिरण आधा मरा हुआ कांप रहा था। भैरव, हर बार जब तू किसी बेकसूर को मारता है, जंगल तेरी सांसें गिन लेता है। नियम इंसान बनाता है, जंगल नहीं। हिरण ने आखिरी सांस लेते हुए कहा, आज से तेरे हर कदम पर एक अदृश्य आंख तुझे देखेगी। ये जंगल तुझे एक दिन रोककर सबक देगा। वही था श्राप की शुरुआत। अब भैरव को जंगल अजीब लगने लगा। हर आवाज उसे फुसफुसाहट लगती, हर परछाई उसे घूरती। पागल नहीं हूँ मैं, ये बस भ्रम है। लेकिन ये भ्रम नहीं, श्राप का पहला असर था। अचानक एक दिन जंगल का राजा शेर सिंहराज उसके रास्ते में आ गया। तेरी खाल से तो महीने भर का खर्च निकलेगा। शेर शांत था, पर उसकी आंखों में सैकड़ों कहानियों का दर्द था। तुमने जंगल के कई बच्चों की चीखें नहीं सुनी, पर जंगल ने तेरी हर हरकत महसूस की है। भैरव का दिल पहली बार जोर से धड़का। भैरव भागने लगा और अपने ही बनाए गड्ढे में गिर गया। कोई है, मुझे बाहर निकालो। तभी ऊपर खड़े शेर की परछाई दिखती है। शेर के पीछे हिरण की धुंधली आत्माएं दिखाई देती हैं। भैरव कांप जाता है। ये कैसे? हिरण की आवाज गूंजती है, भैरव, पहला गुनाह हम थे, अब समय है तुझे तेरे कर्मों का आईना दिखाने का। भैरव आंखें बंद कर लेता है। सिंहराज की आवाज भारी और गूंजती हुई, हम जानवर बदला लेते, हम सिर्फ संतुलन लौटाते हैं। जो तूने किया वही तूने भुगता। मुझे माफ कर दो, मैं नहीं समझ पाया, मैं लालच में अंधा हो गया था। अगर पछतावा सच्चा हो तो जंगल भी माफ कर देता है। शेर एक तरफ हट गया, रास्ता खुला। भैरव बाहर आया। अब मैं इस जंगल को चोट नहीं पहुंचाऊंगा, बल्कि इसकी रक्षा करूंगा। शेर आखिरी बार बोला, याद रखना, जंगल पर हक हमारा नहीं, जिम्मेदारी सबकी है। गलती इंसान को छोटा बनाती है, पर स्वीकार करना उसे महान भी कर देता है। और प्रकृति को नुकसान देने वाला अंत में खुद प्रकृति से ही सबक पाता है।